الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم نحن على ذلك من الشاكرين والشاكرين والحمد لله رب العالمين أيها المراد صلى الله عليه وسلم سرور عالم نبی اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہیں پڑھی عقیدت و محبت کے ساتھ درود شریف کا نظام پیش کریں اور پڑھیں اللہم صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا مولانا محمد وعلا آل سیدنا مولانا محمد صلاة و سلام علیہ یا رسول اللہ صلاة و سلام علیہ یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم قرآن عظیم کی آیت مبارکہ ہمیں پڑھنی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس میں ایک مثال پیش فرمائی ہے مفہوم یہ ہے کہ جو لوگ راہ خدا میں خرچ کرتے ہیں ان کی مثال تو ان کو بڑا اجر ملتا ہے کتنا ملتا ہے جب کتنا ملتا ہے اس پر غور کیا جاتا ہے کبھی دزگنا ملتا ہے ستائیس گنا ملتا ہے ستر گنا ملتا ہے سات سو گنا ملتا ہے اس سے بھی زیادہ ملتا ہے وَاللَّهُ يُضَاعِفُ فرما کر رب نے یہ فرمایا کہ ہم اس میں اور بھی اضافہ ہے سات سو جو فرمایا کہ سات سو کے علاوہ بھی اس سے بھی زیادہ ملتا ہے ایک خرچ اور بدلے میں سات سو یا اس سے بھی زیادہ اس سے کم لیکن کتنا یہ انسان کے اخلاص پر ہے جتنا خلوص ہوگا اور جتنا لگاؤ جتنی دلچسپی کے ساتھ خرچ کرے گا اسی اعتبار سے اسے اجر ملے گا ثواب ملے گا ہمیشہ لوگ جو مالی کے نصاب ہیں وہ زکات ادا کرتے ہیں اور اس کے علاوہ بھی بہت سارے افراد چاہے وہ مالدار ہوں یا غیر مالدار سب کے سب راہ خدا میں خرچ کرتے ہیں کوئی کم کوئی زیادہ بہت کم ایسے لوگ ہوں گے کہ جو اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہی نہیں ایسا لگتا ہے ہاں کوئی کم کرتا ہوگا کوئی زیادہ کرتا ہوگا کبھی کبھی ذہن میں بات آتی ہے یا لوگوں کو درمیان میں بات چلتی ہے کہتے ہیں کہ آج اگر صحیح طور پر لوگ خرچ کریں تو کوئی درمیان میں غریب نہیں رہ جائے کبھی اس چیز کو اگر ایک آدمی غور کر رہا ہے کہ اتنے فطرہ اتنا نکالا جاتا ہے زکات اتنی نکالی جاتی ہے اگر صحیح ڈھنگ سے نکال لیا جائے تو غریب رہیں گے نہیں سب امیر ہی جائیں گے ایک قیاس ہے ایک سوچ ہے لیکن اگر اس کا جائزہ دیا جائے کیا عوام یا لوگ دین کی خدمت کرتے ہیں راہ خدا میں وہ خرچ کرتے ہیں اگر اس کو ہم صحیح طور پر اس طور پر جائزہ لے لیں کہ آج سرکاری شمار کے اعتبار سے تقریباً صرف اور صرف یو پی میں 25,000 مدارس ہیں صرف یو پی میں 25,000 مدارس ہیں غیر رجسٹر شدہ وہ تقریباً 10,000 ہیں اور تقریباً 16-17,000 رجسٹرڈ والے ہیں یہ تقریباً اس کی تعداد 25,000 پہنچی ہے اگر یہ اتنا بڑا اسٹیٹ ہے صوبہ ہے پورے یو پی میں مسجدیں کتنی ہوں میں آج سے 15-20 سال پہلے کی بات بتا رہا ہوں
कि सिर्फ लखनऊ डिस्ट्रिक्ट में तकरीबन 1500 मस्जिदें हैं। 1500, ये 15 साल पहले की बात है। अगर आप गौर करेंगे और देखेंगे, फिर सैकड़ों की तादाद में इधर मस्जिदों में इजाफा हुआ है। एक जिले में 1500, एक सूबा में 25,000। इसकी तामीर, इसके अखराजात, इसमें रोजमर्रा के जो अखराजात हैं, वो तमाम मस्जिदों में आइम्मा होते हैं, चाहे वो कम चाहे ज्यादा, कुछ न कुछ तो उनको मुशाहरा दिया ही जाता है। ये जितने मदारिस हैं, अगर आप यूं देखें कि हर मस्जिद में मदरसा है, हर मस्जिद में, कोई ऐसी मस्जिद आपको नहीं मिलेगी जिससे मदरसा ना हो, और जो अलग से मदारिस है वो तो बेशुमार। तो इस तरह हम देखेंगे हजारों की तादाद में मदारिस ही हैं, फिर उनके मदरसीन की तनख्वाहें हैं, अगर तलबा है उनके खाने पीने का इंतजाम, और उसके अलावा अगर मदरसीन जिस तादाद में हो और तलबा जिस तादाद में हो, फिर उसकी इमारत, सबसे पहले उसकी जमीन, फिर उसकी इमारत। अगर इस तौर पर हम देखते हैं तलबा के खाने के इंतजाम और फिर मुदर्रिसीन जो पढ़ाते हैं उनकी तनख्वाह, फिर जहां पढ़ाया जाता है जो जगह है वो जगह, फिर उसमें इमारत, ये चार ऐसी अहम तरीन चीज है जिसका इंतजाम होना लाजिम है। लेकिन ये कौन करता है, ये कौन करता है? शुमार के इतबार से ये 25,000 मदारिस हैं, कुल 500 ऐसे मदरसे हैं कि जिनमें गवर्नमेंट जो है सिर्फ और सिर्फ तनख्वाह देती है, वो भी तमाम मदरसी को नहीं, उनमें उनकी तादाद मुंतखब है, मुतय्यन है, तो उसी तादाद के अतबार से वो तनख्वाह देती है। लेकिन सिर्फ पढ़ाने के लिए चंद मदारिस उनकी तनख्वाह दे देती है। लेकिन कुछ ऐसे भी मदारिस हैं कि जिनमें उसके अलावा भी प्राइवेट मदरसीन रखे जाते हैं, उनकी तनख्वाह भी अवाम पेश करती है। अब यहां से आप अंदाजा कर सकते हैं कि तमाम मसाजिद के इंतजाम, तमाम मदारिस के इंतजाम, तमाम मदरसीन की तनख्वाहें, तमाम तलबा के खाने पीने का इंतजाम कौन करता है? ये अवाम करते हैं, लोग करते हैं, आखिर ज़कात नहीं निकालते हैं, इतनी अखराजात की तकमील कैसे हो? अगर वो फितरा नहीं अदा करते हैं तो फिर इनके अखराजात की तकमील कैसे हो पाती है, इनकी तामीरात कैसे होते हैं? अब इसको हमको समझना होगा कि लोग ज़कात अदा करते हैं, लोग फितरा भी देते हैं और लोग नकली सदकात भी अदा करते हैं, लेकिन हम ये नहीं कहते हैं कि हर कोई मुकम्मल तौर पर अदा कर देता है, नहीं, बल्कि ये हमें ये अंदाजा करना पड़ेगा कि बहुत सारे ऐसे अफराद हैं जो शायद सही तौर पर नहीं अदा करते होंगे, या बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो मालिक के साथ हैं, उनको पता भी नहीं चल रहा है कि मालिक के साथ हैं। हमें इन चीजों का जायजा लेना पड़ेगा। जहां पर, फिर मैं ये लफ्ज कहना चाहूंगा कि जहां पर इतने अखराजात की तकमील आवाम करती है, और अगर मजीद सही ढंग से उसे वो अदा करे और सही ढंग से खर्च करने वाले खर्च करे, तो इंशाल्लाह जो जैसा चल रहा है तो और भी बेहतरी आ सकती है, ये कहा जा सकता है और ये समझा जा सकता है। ये तो बड़ी चीजें थी जो अखराजात और खर्च करने की बात आई, लेकिन उसके अलावा जो अखराजात है हर मोहल्ले में वो अलग अलग, सालाना 2-3 जलसे, सालाना मस्जिद के बड़े बड़े अखराजात, सालाना तौर पर मदारिस में जलसे और उनके अखराजात, ये तमाम चीजें लोगों के खर्चे में आते थे, लोग उससे खर्च करते भी हैं, अल्लाह तबारक व तआला उनको अता भी करता है। और बहुत ऐसे लोग हैं जिन्होंने इस बात का इकरार भी किया, कहा कि हाँ, जब से मैंने पाबंदी से खर्च करना शुरू किया है, खुदा ने रब तबारक व तआला
उसने इतनी बरकतें अता फरमाई, इतना अता किया कि आज बहुत कुछ हम और मजीद राय में खर्च करते हैं। तो जब हम खर्च करते हैं तो उसे बढ़ोतरी होती है, खर्च करने वाले भी हैं और रब की जो रहमतें नाजिल होती हैं, रब का जो कर्म नाजिल होता है, जो कर्म होता है वो भी नजर आता है। इतनी कम कलील आमदनी में लोग ऐसा ऐसा काम कर जाते हैं और छोटे से मोहल्ले में, छोटे से गांव में लोग बड़ा बड़ा काम अंजाम दे देते हैं। आप बहुत सारे ऐसे कमजोर तबके के इलाके और मोहल्ले में आप जाएंगे तो आप मस्जिदें मुकम्मल तौर बनी हुई नजर आएंगे, या फिर मदरसा ठीक ठाक चल रहा होगा, या फिर वहां के अइमा या मुदरसीन या मुबल्लिगीन जो होंगे उनकी सही तौर पर खिदमत भी हो रही होगी। लेकिन इन तमाम चीजों में हमें भी जायजा लेना है, हर शख्स अगर ये जायजा ले कि हम पर जो जिम्मेदारी है, तबरकबरकबरताला ने हमको ये हुक्म फरमाया, इरशाद फरमाया, क्या उसके हम आमिल हैं भी? याद रखें, अगर हम कमजोर हैं तो भी हमें हिसाब देना है, अगर हम मालदार हैं तो भी हमें हिसाब देना है। रब ने अता फरमाया हिसाब भी लेगा, देता वही है हिसाब भी लेगा। ये दुनिया में कोई पूछने वाला नहीं है कहां से लाया और कहां खर्च किया, ये पूछने वाला कोई नहीं। बहुत सारे लोग खुलेआम हराम काम करते हैं तो कुछ लोग उनको उनके मुंह पे कह देते हैं, कुछ लोग दर्द को कुछ करते हैं। अगर वो ज्यादा बड़ा मालदार है या ज्यादा कुछ चह सुन लेता है तो फिर डर के तो कोई कहता नहीं है कि तुम हराम खाते हो। आज का दौर इतना आजादाना हो गया है, एक इंसान ऐसा करने के बाद भी वो अलग ऐलान कर रहा है कि हाँ मैं खाता हूं। ये बात आती है, कुछ लोग होते हैं जो डर जाते हैं, रब से डर जाते हैं कि नहीं मैं गलत कर रहा हूं, उनको एहसास होता है। लेकिन दूसरा कहता है, कभी कभी सुनने को आता है जैसे कोई आदमी कहते नहीं तुम रोजा नहीं रखते हो रमजान के महीने में, तो वो तफरी में मजाक में कहते हैं जिसने खाना ना हो वो रोजा रखे, इस किस्म की बात हो जाती है। या यूं कह देता है कि तुम रोजा रखते हो ना, रखो दूसरे को नसीहत मत करो, ये हो जाती है बात। तो ये इस किस्म की गुफ्तगू है, इस किस्म की बातें हैं, रब से निडर होने की अलामत है, न डरने वाली अलामत है। ऐसे जिनमें हम कह रहे हैं हमको सोचना भी चाहिए कि ये सब कुछ लिखा जा रहा है, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल हम जो कह रहे हैं उसको पता होता नहीं चल रहा। ये जो दो मुताइन किए गए वो लिख रहे हैं, पावर है, लिखत जारी है, और ये सब वहां पर दफ्तरों के हिसाब से एक एक आदमी के हाथ में के 50-50, 100-50-50 हजार कापियां रजिस्टर पेश किए जाएंगे। कल रोजे में शर्म वो उठाएगा और वो कहेगा ये क्या है, ये दफ्तर है, दफ्तर जो तुम्हारे आमाल है अच्छे और बुरे सब उसमें सही है, ये पढ़ो देखो। कभी तो ऐसा होगा कि ये ऐलान उससे पढ़ के अलग ऐलान लोगों के दरमियान में ऐसे खड़ा कर दिया जाएगा हमें, और कहा जाएगा जो तुम्हारा ये नामा आमाल है उसे पढ़ के लोगों को सुना। उस वक्त मालूम है तो उस वक्त हम जो अपने बड़े बड़े गुनाह है ना उसको छोड़ते चले जाएंगे, लोगों के सामने बेइज्जती ना हो जाए। वहां भी ख्याल करने की कोशिश करें, क्या ना इसे छोड़ देंगे कि तुमने ये छोड़ा क्यों, ये बड़े बड़े गुनाह को तुम छोड़ते जा रहे हो, छोटे छोटे को पढ़ते जा रहे हो, ऐसा क्यों? उस वक्त शर्म आएगी। लेकिन ये दुनिया है, हमने यहां पर गौर नहीं किया, यहां पर हमने गौर नहीं किया, कल वहां पर हम शर्मिंदा होंगे। रात मैं समझता हूं सफेद दुरुस्त करके फिर आप बैठ जाए। जी सफेद दुरुस्त हो गई तो बैठे सभी लोग। कि हमें अल्लाह तबारक व तआला ने दुनिया में भेजा है और बहुत नेमतें अता फरमाई हैं,
उन तमाम नियमतों का हमको हिसाब देता है। और कभी ऐसा भी होता है इसी दुनिया में हमको उसका हिसाब देना पड़ता है। कभी कभी बड़े बड़े इम्तिहानात से गुजरना होते हैं। छोटे बच्चों को मकतब में किताब पढ़ाई जाती है, हालांकि ये हदीस पाक का वाकया है, लेकिन बच्चों की समझ के लिए, उनके दर्द के लिए उस वाक्य को उसमें तहरीर किया गया है। बच्चे पढ़ते हैं और उसमें नसीहत भी है और समझ भी है और याददाश्त भी है। बनी इसराइल कौम में तीन लोग थे, वैसे तो बहुत सारे अफराद थे, लेकिन तीन ऐसे लोग थे जिनका इम्तिहान लिया गया और बहुत सारे लोगों से इम्तिहान लिया गया, लेकिन एक साथ इस बार इम्तिहान लिया गया रब ने। तो एक था कोड़ी, एक था गंजा और एक था अंधा। लेकिन रब तबारक व तआला ने कुल इंसान की हिदायत के लिए, आपके सब कुछ सबक हासिल करने के लिए एक इम्तिहान लिया गया, और वो ये फरिश्ते को भेजा इंसानी शक्ल में, और वो कोड़ी के पास आया। आने के बाद कहा कि अच्छा ये बताओ तुमको क्या चीज पसंद है, बता सकते हो? तो जाहिर सी बात है कमी होगी, जो कमी होगी उसी को पसंद कर रहा होगा। अगर वो गरीब है कहेगा हम अमीर हो जाए, अगर शक्ल शबाह दुरुस्त नहीं है तो कहेगा हमारी शक्ल अच्छी हो जाए, अगर उसके जिस्म में कोई कमी है उसको कौन शिद्दत से वो महसूस कर रहा होगा तो कहेगा ये कमी मेरी दूर हो जाएगा। तो जाहिर सी बात है कि उस कोड़ी ने कहा कि मेरा ये कोड़ जो बीमारी है ये दूर हो जाएगा, बड़ी खुशी हो जाएगी। वो तो फरिश्ता था, तो उन्होंने अपनी नूरानी हाथ को जैसे ही उसके जिस्म में लगाया पूरा जिस्म शानदार हो गया, अच्छा हो गया, खूबसूरत हो गया, कोड़ बीमारी दूर हो गई। जब बिल्कुल ठीक हो गया अब रही क्या बची उसके पास, गुरबत। तो कहा अच्छा तुम गरीब भी हो, अच्छा ये बताओ तुम माल में क्या पसंद करते हो? तो कहा कि मैं ऊंट बहुत पसंद करता हूं। तो एक बच्चा देने वाली ऊंट उसके हवाले दी, चंद दिन की बात चली और उसके बाद वो उसको परवरिश करता रहा। यहां से है फरिश्ता, फिर वो गंजे के पास आया, गंजे से भी इसी तरह सवाल किया, उसने भी ऐसे जवाब दिया, और फिर उसने आखिर में पूछा फरिश्ते ने पूछा बताओ माल में तुझे क्या पसंद है? उन्होंने कहा कि हमें गाय पसंद है। तू उन्होंने ये गाय दे दी। फिर इसी तरह अंधे के पास पहुंचा फरिश्ता, अंधे के अंधे से भी यही सवाल आ गया, उसने भी कहा मेरी आंख मुझे मिल जाए, आंख मिल गई। कहा कि कोई माल माल में क्या पसंद करते हो? कहा बकरी, उसे भी एक उम्मीद से भरी एक बकरी उन्होंने दे दी। अब इस तरह फरिश्ता चला गया, वक्त गुजरता रहा, तेजी के साथ गुजरता रहा, लेकिन सबके लिए उसने दुआ की। जब सबको दिया, ऊंट वाले को ऊंट दिया, गाय वाले को गाय दिया, बकरी वाले को बकरी दिया, और कहा या ताला इनके इस माल में खूब बरकत है। अब उसने दिया भी, अब बरकत की दुआ भी की, उसकी बरकत भी। चंद सालों में ऊंट वाला बहुत मालदार हो गया, गाय वाला तीनों के तीनों अपनी अपनी जगह पर बड़े मालदार इलाके में बड़ा चर्चा होता था, जो बड़े मालदार आदमी है और इनकी ये भी परेशानी भी दूर हो गई और ये मालदार भी हो गए। मुख्तसर ये कि जब जब तीनों के तीनों मालदार हो गए, अल्लाह ने उन्हें अता फरमा दिया। फिर वही फरिश्ता आया इम्तिहान के लिए, फिर सबसे पहले कोड़ी के पास गया और कहा कि मैं एक मुसाफिर हूं, मैं बहुत दूर जाना चाहता था, और अगर आप कर्म कर दें, अगर ये ऊंट दे दें तो मेरी परेशानी दूर हो जाएगी। तो उसने कहा कि देखो मेरे पास हजार बहुत बहुत खर्च, मुझे ये देखना है, मुझे वो देखना है, इनको देखना है, उनको देखना, इतने तमाम मामला मैं नहीं दे सकता, तुम आगे दे। उसने कहा कि अच्छा मैं अगर भूल कर रहा हूं तो क्या ये बात सच है? एक वक्त था कि तुम कोड़ी ले, बहुत गरीब थे, उसने सोचा इसको क्या मालूम है, ये तो दसियों बीसियों साल की बात है। तो उसने कहा कि मैं कब कोड़ी था, मैं कब गरीब था, मैं तो खानदानी अमीर हूं। उसने इनकार किया और देखा ठीक है अगर तुम अपनी बात झूठ बोल रहे हो तो ठीक है, अल्लाह ताला तुमको वैसे ही कर दे जैसे से पहले थे। वो कहा वो चल दिया और उसके बाद गंजे से भी सवाल किया, उसने भी वही जवाब दिया जो कोड़ी ने दिया था। फरिश्ते ने फिर वही दोहराया, आगे बढ़ा
रंधे के पास पहुंचा, अंधे से भी कहा इस तरह मैं परेशान हाल हूं, मजबूर सफर करके जाना चाहता हूं, दे सकते हो? हाथ पकड़ा, कहा कि हाँ, ये बकरियों रेवड़ है, ये सब अल्लाह ने अदा किया, मेरी क्या हैसियत? मैं तो पहले बहुत गरीब था, मैं तो अंधा था, लेकिन अल्लाह ही ने करम फरमाया, ये सब जितनी भी चीजें सब उसी की हैं, उसी की दी हुई, एक नहीं जितनी चाहो दे दो। जब उसने कहा तो फरिश्ता खुश हो गया और कहा, सुनो, अल्लाह तबारक व तआला ने तुम तीनों का इम्तिहान किया, उसे दौलत की जरूरत नहीं, रखो अपने पास, ये इम्तिहान था, इम्तिहान में जो फेल हो गए और तुम पास आ गए, अल्लाह ताला तुम्हारी इस रिज़्क में और बरकत कर दे। आपने देखा कि दिया नहीं और फरिश्ते ने लिया नहीं, सिर्फ सवाल किया था फरिश्ते ने और उन्होंने देने का इरादा कर लिया था, बस मार जहां तक था वही रहा और मजीद बरकतें हो गई और वो दोनों फिर उसी तरीके से और कोड़ी और गंजा दोनों हो गए और गरीबी हो गए। ये वाकया बच्चों को पढ़ाने के लिए, लेकिन हमने भी ये सोचा कि नहीं, हम लोगों को पढ़ना चाहिए, हम लोगों को भी सुनना चाहिए, बहुत सोचो, इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला बड़ा करीम, उसने हमें पैदा किया ये उसका फजल है, इंसानों को पैदा किया उसका फजल है, फिर हमें बिल्कुल सही साली बनाया ये उसका करम है, उसने तमाम नेमतें अदा की, करम बाला करम, उससे सोच अता थी, अकल अता थी, अच्छी जिंदगी दी, दुनिया की तमाम नेमतें अता फरमाई, लेकिन हम कभी गौर से संजीदगी से हम उसे गौर करने की कोशिश करते हैं, जैसा कि मैंने पहले बताया कि हम अपनी बात को महसूस करते हैं या लोग जानते हैं, लोग ताउन से तमाम मदारी की तमाम मसाजिद चल रहे हैं, लेकिन हम उसके हिस्सेदार हैं भी या नहीं, हमारा उसमें हिस्सा लग भी रहा या नहीं, ये हमारा हमें जायजा लेना पड़ेगा, ये हमें गौर करना पड़ेगा, वरना याद रखिए अगर हमने कोई तसाहुल गलती की, कोई बखीली की, हम फरिश्तों की दुआ और बद्दी बद्दुआ का सामना करेंगे, याद रखिए। मैंने दो लोगों कहा है दुआ बद्दुआ, इन दोनों के ताल्लुक से बताया हदीस पाक में है कि रोजाना दो फरिश्ते आसमान से जमीन पर उतरते हैं और एक ये दुआ होती है कि आप ऐ अल्लाह जो सखी है, जो राह खुदा में खर्च करते हैं, राह खुदा में खर्च करना इसका मतलब सिर्फ यही नहीं है कि सिर्फ मस्जिद बनाई जाए, सिर्फ मदरसा बनाया जाए, सिर्फ गरीबों को ही दिया जाए, बल्कि तमाम चीजें हैं, तमाम चीजें, एक शख्स बतौर सरकारी नाफिला वो 10 रुपए की मिठाई लाता है और जुमरात से भी हाफिज जी के पास पेश करता है, आप फातिहा कर दीजिए, और उसने फातिहा कर दिया और उस 10 रुपए की मिठाई है उसे वो तकसीम कर देता है, वो छोटे बच्चों में बांटता है, घर में ले जाके बांटता है तो मिठाई खत्म, और कुछ लोग 100 रुपए की मंगवा दी वो तकसीम कर देते, ये भी सदकाए नाफिला है, ये भी राह खुदा में खर्च है, ये वो जो दूसरे लोग हैं जो ना समझ हैं, जो समझ नहीं पाते हैं, वो नियाज और फातिहा को नाजायज कहते हैं या बिदात कह देते हैं, राह खुदा में खर्च है तो चाहे 10 रुपए या 10,000 रुपए हो, इंसान की खुलूस उसकी मालियत के बात से उसको स्वभाव होता होता है, अमल कभी यक्षा होता है, बिल्कुल देखने में यक्षा होता है, एक आदमी है उसने 100 रुपए मस्जिद में खर्च किए या 100 रुपए किसी गरीब में खर्च किए और दूसरा आदमी है वो भी 100 रुपए खर्च कर रहा है, हम दावे के साथ नहीं कह सकते कि दोनों का सवाब एक होगा, अमल एक है लेकिन सवाब एक नहीं होगा, किसी का कम किसी का ज्यादा होगा, क्यों? जिसका जितना खुलूस होगा, एक गरीब आदमी है वो अपने फराकी दिल का मुजाहरा करता है, उसकी आमदनी महीने में 10,000 रुपए है लेकिन वो भी 100 रुपए खर्च कर रहा है, एक शख्स है जिसकी 50,000 रुपए है वो भी 100 रुपए खर्च कर रहा है, तो जाहिर सी बात है अगर मामला की बराबरी को अगर देखे तो अगर 50,000 रुपए हमारी आमदनी है तो 500 रुपए आए थे हमारी आमदनी, लेकिन हमने भी 100 रुपए खर्च किया, लेकिन जिसकी आमदनी 10,000 है उसने बराबरी का मुजाहरा किया उसके हिस्से में, तो
बोला कि 20 रुपए आ रहे हैं लेकिन उसने 2600 रुपए खर्च कर दिया, तो जाहिर सी बात है अमल तो जाहिर अच्छा है लेकिन रब की बारगाह में अता के कुलू उसकी जज्बात के बाद सवाब मिल जाएगा। इसलिए मैं कह रहा था राह खुदा में बहुत सारे तरीके हैं खर्च करने के, बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन जो फरिश्ता आता है जो दुआ करता है उस सखी के लिए उस खर्च करने वाले के लिए क्या दुआ करता है, अय अल्लाह जिसने राह खुदा का खर्च किया जो सखी है उसकी रिस्क में बरकतें, उसकी परेशानियों को दूर कर, उसकी मुसीबतों और आलाम को दूर कर दे, ये दुआ करता है। लेकिन जो दूसरा फरिश्ता आता है वो बखील के लिए बददुआ करता है। अब बताइए जब बखील के लिए वो फरिश्ता बददुआ करता है, अगर हम बखील हैं तो रोजाना एक फरिश्ते की बददुआ का हम सामना कर रहे हैं, और अगर हम सखी हैं यकीन कीजिए कि रोजाना एक फरिश्ते की दुआ हमको मिल रही है, और फरिश्ते जिसकी हम दुआ करें तो यकीन तो हर एक शख्स जानता है बहुत उसको बरकतें हैं। और उसी तरह कल रोजे महशर में अगर कोई शख्स सदका करता है सही तौर पर ज़कात निकालता है और उसके अलावा वो सदका खैरात करता है, यकीन जाना कल रोजे महशर में जब जब धूप की तमाशा होगी धूप तेज होगा और धूप बहुत तेज होगी सूरज बिल्कुल करीब होगा तो उस वक्त यही सदका साया बन के सर के ऊपर मौजूद होगा। तो लोग सोचेंगे ये साया कहां से आ गया, फलां के सर के ऊपर बादल नहीं है मेरे सर के ऊपर बादल कैसा, तो आवाज आएगी कि तुमने दुनिया में सदका किया था ना, वो इस सदका बादल बन के तुम्हारे सर पे साया पगन है जो रूह तुम्हारे सर पे गिरने नहीं दे रहा है। मजा करना बड़ा आश्चर्य है लोग करते हैं। अच्छा इस जिम्मे में एक बात मैं कहना चाहता हूँ, इसमें देखिए हम सब लोग खर्च करते हैं गरीबों फकीरों मोहताज अहलियार रिश्तेदार दोस्त अहबाब हमें देते हैं उनको देते हैं बिल्कुल देना चाहिए, लेकिन याद रखें मदारिस अरबिया में देना भी बहुत सवाब है। कितना सवाब है, कितना अजर है, कितना अजर है, अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जल्दी में बता दूं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मर्तबा हजरत फातिमा जहरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के घर तशरीफ लाए, आपने देखा दरवाजे पे पर्दा पड़ा हुआ था पर्दा और हाथ में कंगन, हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां से लौट आए लेकिन आंख मिल गई थी हजरत फातिमा ने जन्नत में तो हुजूर तशरीफ लाए और यहां से वापस आ गए। फौरन दरिया ने फरमाया कि मेरे आका तशरीफ लाए और दरवाजे से वापसी क्यों हो गई, तो हुजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारा फरमाया कि हां फातिमा के दरवाजे पे पर्दा पड़ा हुआ है इसलिए मैं वापस आ गया और हाथ में कंगन, ये दोनों चीजें मुझे पसंद नहीं आई। अब इस बात को कोई आदमी ये सोच सकता है क्या दरवाजे पे पर्दा डालना दुरुस्त नहीं है, हुजूर ने मना फरमाया ना पसंदा ना पसंदीदगी का इजहार फरमाया नहीं, इसमें वजह है क्या हाथ में कंगन देखा था क्या किसी और को कंगन पहनना ये दुरुस्त नहीं है इसलिए आके करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस तशरीफ ले गए। तो मुहद्दिसीन ने इसकी वजाहत फरमाई है, वजाहत ये फरमाई है कि जो पर्दा था उसमें सदीर थी इसलिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस आ गए। तो जो कंगन थे वो कंगन हजरत फातिमा यानी खातून जन्नत रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के नहीं थे बल्कि हसनैन करीमैन के लिए थे, मर्दों के लिए दुरुस्त नहीं थे, मर्दों के लिए कंगन दुरुस्त नहीं, सोना चांदी ये सब कुछ दुरुस्त नहीं, जो एक मिकदार से शहर है अंगूठी पहनने की ही इजाजत है उसके अलावा दुरुस्त नहीं। आज तो बड़ी हैरानी बात है कि कान में कुछ पहने रहता है कोई हाथ में कुछ पहने रहता है, अम्मा ने पहनाया दादी ने पहनाया नानी ने पहनाया, ये बहुत अजीब सी बात है कि कोई न टोटका है न किसी बाबा के ताल्लुक से न कोई बाबा पसंद करते हैं, याद रखें कि हमारे जहन की पसंदीदगी का इजहार है, याद रखना ये कोई जायज नहीं किसी मर्द के लिए। मैं इस बात को जल्दी पूरा कर दूं कि फिर वो आके करीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसलिए मना करता है कि मर्दों के लिए ये दुरुस्त नहीं है और पर्दा दोषी। अच्छा यहाँ पर एक बात तो जल्दी से बता दूं कि हजरत खातून जन्नत बारगाह रिसालत बाब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहजादी उन्हें ये बात कही भी नहीं करना, क्योंकि याद रखें इस्लाम में जो अहकाम
यकी बात गुजरी नाजिल हुई तो उस वक्त ताजा ताजा हुआ होगा कि हुक्म नाजिल हुआ होगा और हजरत खातून जन्नत तक ये बात नहीं पहुंची होगी, लेकिन इस एतबार से अमल के जरिए से जैसे ही ये बात पहुंची वैसे ही हजरत खातून जन्नत ने पर्दा निकाल कर उसे फाड़ दिया और कंगन हुजूर की बारगाह में झुका दिया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसे जहां चाहे आप अच्छा। इस वाक्य को मैंने इसलिए आपके सामने रखा कि मैंने किताब में पढ़ा और इसी जिंद में उन्होंने इस बात को समझाने की कोशिश की और दर्द किया वो क्या कि देखिए आके करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस कंगन को बेचकर कहां पे खर्च करने का हुक्म दिया। आपने हजरत बिलाल को बुलाया, हुजूर नबी रहम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत बिलाल से जिम्मेदारी अता फरमाई कि ऐ बिलाल ये लोग इसे बेच दो और इसे बेचने के बाद खर्च कहां करोगे, अस्हाबे सुफा पर खर्च करो। ये अस्हाबे सुफा कौन है इसे आपको मालूम है, ये वो तालिबे इल्म हैं, वो तालिबे इल्म जो बारगाहे नबुव्वत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हर वक्त वही रहते थे और इल्म दीन हासिल करते थे। हजरत अबू हुरैरा हैं तो कहते हैं कि मैं तो वही तरह के पूरा इल्म हासिल किया, यानी तालिब वो तलबा जो गुरबा है जो तालिब इल्म इल्म दीन हासिल कर रहे हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और लोगों के मुकाबले उन्हें तरबियत फरमाई और उन्हें खर्च करने का हुक्म दिया और हजरत बिलाल वही किया उसे बेचा और उन्हें असाबे सुफा पर खर्च कर दिया। हजरत अबू हुरैरा असाबे सुफा में से आप फरमाते हैं कि एक दिन सब लोगों ने रोजा रखा, शाम का वक्त था और इफ्तार का वक्त करीब था, मुझे किसी हाजर का एहसास हुआ, मैं हाजर की तकमील के लिए चला गया। मैं जब उधर गया तो जाहिर सी बात है मुझे देर हो गई, इफ्तार का वक्त हो गया, मेरे जितने साथी थे वो सब इफ्तार कर गए। इफ्तार क्या उसको पास समझते हैं आज के जैसे सीनी भर के या पेट भर के इफ्तार नहीं होते, अगर एक खजूर मिल गए तो और कुछ अगर कोई चीज मिल गई तो बहुत बस वो भी मुख्तसर सी चीजें थी, किसी ने ख्याल नहीं किया और सब लोग वहीं पर खत्म भी हो गए। हजरत अबू हुरैरा जब वहां आए देखा कि मुकम्मल खर्च हो चुका है, खत्म हो चुका है, तो आप इस सोचा मैं करूं क्या, एक तो उस वक्त कभी शहरी का भी आला नहीं था, कुछ ज्यादा होता नहीं था, भूख का बहुत एहसास था, तो आप सोचे कि जाऊं उमर फारूक के घर, कुछ ना कुछ मिल तो जाएगा ही। आप हजरत उमर के घर गए तो जाने के बाद आपने दरवाजा खटखटाया और पूछा कि आप कोई बात, अब ये तो कहते हुए शर्म आ रही नहीं कि भूखे खाना खिला दीजिए, बल्कि आपने कहा मैं आया हूँ आपकी बार बार किसी जरूरत के साथ, क्या कुछ मुझे दस दे दीजिए कुछ पढ़ा दीजिए ताकि आप बैठे। तो आप हजरत अबू हुरैरा बैठे कि मुझे वहां चला जाऊंगा जो पढ़ाएंगे कि होगा तो अगर कुछ होगा तो जरूर देंगे। अब हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु आले सूरह आले इमरान की कुछ सूर आयतें आपने उनको पढ़ाना शुरू किया, वो पढ़ते रहे और पढ़ते रहे, जब देर हो गई अब हजरत उमर फरमाते हैं ठीक ठीक मैं दूसरे काम के लिए जा रहा हूँ, अब घर के अंदर चले गया। अब आप सोचना कि मैं जिस मकसद से आया था उस मकसद के लिए हजरत उमर ने तो पूछा ही नहीं, कुछ देर आप बैठे उसका वहां से निकले, भूख की शिद्दत आगे बढ़ रहे, जब फिर हुजूर नबी रहम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बार बार जाकर वो अपने चबूतरे की तरफ आ रहे थे, रास्ते में आपने करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज्यारत करी, जब गुफ्तगू भी कहां गए थे कहां से आ रहे हो जब आपने बताया तो हजरत हुजूर नबी रहम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अबू हुरैरा तुम्हारे मुंह से बू आ रही है महक आ रही है, तुमने कुछ खाया नहीं, इसका मतलब कहा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी बात बताई, जब पूरी बात बताई कि अच्छा अच्छा ठीक है मेरे साथ आप अंदर साथ में गए हुजूर नबी रहम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमराह, अब वहां गए एक प्याला आपने दिया और वो प्याला उसमें कोई चीज खाई गई थी, उसमें अलग से वो चीज मौजूद नहीं थी बल्कि किनारे किनारे वो चीजें लगी हुई थी, खाली गई थी लेकिन किनारे किनारे वो चीज लगी हुई थी। हुजूर नबी रहम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी प्याले को हजरत अबू हुरैरा को दिया, हजरत अबू हुरैरा उसी को लिया और लेने के बाद में उसे देखा और उसके बाद उसे किनारे को साफ करना शुरू किया और साफ करके उसे अब खाने लगे। हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि मैं उसे साफ करता गया, वो कटोरा था वो प्याला था कि वो साफ होने का नाम ही नहीं ले रहा, मैं इधर खाता जाता हूँ पेट नहीं हो जाता, मैं इधर खाता हूँ पेट नहीं हो जाता, बोला कि मेरा पेट भर गया, पेट भर के जाते रहने बातें मजीद रह गई। आप बहुत सारी बातें आप समाप्त कर सकते हैं
जहां पर ये चीजें हैं हम गुरबा मसाकी अहलवाया तमाम लोगों पर हम खर्च करेंगे, ज़कातो फितरातो खैरातो सदका, लेकिन हम मदारिस को जिस तरह हम देते चले आए हैं और हम देंगे और इसका अजर बड़ा है, बहुत अजर बड़ा है और इसको हर साल देते भी हैं। बहुत सारे मदारिस हैं जो लोग आते भी हैं मदारिस के, उनको भी आप देते हैं और अपने शहर के सुन्नियों का सबसे बड़ा इदारा दारुल वासिया जिसे आप हर साल देते हैं, आप उसे भी देते हैं और इंशाल्लाह देते रहेंगे। और उसके अलावा सिर्फ एक बात कहते मैं अपनी बात खत्म कर दूँ, दारुल वासिया में 250 से 300 बच्चे जो कि वहाँ हॉस्टल में रहते हैं, उनके खाने और दिगर चीजों की जिम्मेदारी तमाम ये अवामे अहले सुन्नत बर्दाश्त करते हैं। मेरे जहन में एक बात आई कि मैं उनसे बात करूं कि असल मतबख है बच्चों के खाने का मसला, वो जो ताउन होता है वो आखिर साल में जाता है, करीब 2-3 महीने हर साल तकरीबन वो तंग पड़ जाता है। मैंने कहा कि मैं लोगों के दरमियान इस बात को रख दूं, अगर कोई शख्स ये चाहे कि पूरे साल में सिर्फ एक बार एक बोरी आटा या एक बोरी चावल या उससे जितनी हो सके वो दाल, ये इतनी अगर दे सके, बहुत सारे लोग घरों में लोग इंतकाल होते हैं, 40वां 20वां 30वां इन तमाम में लोग सस्त करते हैं, आप उन्हीं में एक बोरी आटा या चावल या जो भी अपनी हो सके मिर्दार में दाल आप मदरसे से दे सकते हैं, उन तलबा की अपनी हिम्मत कर सकते हैं। वो तालिब इल्म ही नहीं अभी वक्त के तालिब इल्म है, लेकिन जब बढ़ेंगे पढ़ेंगे वो हमारे लिए मुबल्लिग भी होंगे, मुदर्रिस भी होंगे, मुकर्रिस भी होंगे, मुदर्रिस भी होंगे, इमाम भी होंगे, आलिम दीन भी होंगे, वो मुफ्तियाने दीन भी होंगे, उन पर आपका काम करते दीन की बहुत बड़ी मदद करते। इसलिए हर कोई शख्स अगर ये सोच ले पूरे साल में से सिर्फ एक बार, चाहे वो ज़कात की रकम से, चाहे वो सदक़ात और खैरात के बाद से, सिर्फ एक बार वो मदरसे से जरूर दिया जाए। अब उसके लिए आप हमसे मिल सकते हैं, छोटे से अदना से हम आगे में आपकी इसको बड़ी जिम्मेदारी के साथ वहां तक पहुंचाया जा सकता है। कोई भी शख्स इस चीज को अपने जहन में ले सकता है और दे सकता है, दीन की खिदमत कर सकता है, जो दीनी तालीम हासिल कर रहे हैं उनकी भी खिदमत कर सकता है, इस नियत से कि हमारे बड़े बड़े मुजाहिदीन ने उलमा की बड़ी खिदमत की है। और हदीस वादा भी आपने देखा नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तरजीह फरमाई है, इसलिए हमें भी चाहिए इन अमलियात को हम अपने अमल में जीनत बनाएं। जब अपने अमल की जीनत बनाएंगे तो इंशाअल्लाह बहुत सारी बरकतें होंगी, बहुत सारे लोग दरियाफ्त करते हैं सदर फितरे के ताल्लुक से आप फितरा, बहुत सारे लोग बताया कि शायद 50 रुपए, किसी ने कहा 60 रुपए, किसी ने कहा 70 रुपए, जाहिर सी बात है कि 60 तो कम नहीं है उस पर। आप ये सोचते हैं कि आप कहते हैं एक बता दिया जाए तो 65 रुपए निकाल सकते हैं, कम से कम उससे ज्यादा आप 1500 रुपए निकाल सकते हैं, आप 2500 भी कितना निकाल सकते हैं, एक आदमी का 1500 भी निकाल सकते हैं, 2500 भी निकाल सकते हैं। और आप मैंने ऐसा नहीं कि बिल्कुल फिक्स कर दिया है, आप उसको अलग अलग कम ज्यादा भी कर सकते हैं, लेकिन हम कम से कम 65 रुपए निकाल देते हैं फितरा अता हो जाएगा। अल्लाह कबीर की बारगाह में दुआ है हमेशा अच्छे से सेवा का प्रबंध करे रहने।